हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और आज के ब्लॉग के अंदर हमारे घर के बाहर वैन खड़ी है हमारी, तो उसका टायर जो है टायर पंचर हो चुका है। तो हम क्या सोच रहे थे कि उसका टायर चेंज करना चाहिए, क्योंकि ये पापा जी ने उन्होंने हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है कि आप टायर चेंज करो। और इससे क्या हमें एक नई चीज़ सीखने को मिलेगी, टायर चेंज कैसे करते हैं कोई भी। तो चलिए फिर देखते हैं, गाड़ी के पास चलते हैं और उसकी क्या हालत है वो भी देखते हैं, और किस तरह से हमें यार क्या क्या करना होगा तो वो सभी का आपके सामने। इसके अंदर मेरी मदद साथ में करने वाला है जो मेरा बड़ा भाई है, सुमित करने वाला है। तो अभी आपको सुमित से मिलवाता हूँ। और ये देखिए, हेलो फ्रेंड्स। हेलो हेलो करो। ये देखिए फ्रेंड्स, इधर ये है हमारी वैन। तो फ्रेंड्स अभी ये स्कूल वैन है, तो इसका जो ये फ्रंट वाला टायर है, ये टायर यहाँ से पंचर हो चुका है। तो इसको अभी इसकी स्टेपनी चेंज करनी है। तो और देखते हैं, जो टायर है वो भी निकालते हैं और लगाते हैं। फ्रेंड्स ये इसका स्पेयर टायर है, तो अभी इसको निकालेंगे। इसके अंदर जो टायर है वो लगाने वाले हैं हम। तो अभी इसको निकाल रहा है सुमित। फ्रेंड्स धूप बहुत ज़्यादा है, और उसके बाद और कोई काम होंगे वो करेंगे। फ्रेंड्स इसके अंदर जो 3 नट है, इसमें से 2 तो निकाल दिए हैं। अब इसके अंदर ये एक और बाकी, इसको भी निकालना है। ये निकल नहीं रहा एक बार, तो लेके आते हैं। चल तो फ्रेंड्स ये जो नट है ये हो गया जैम, तो इसको खोलेंगे हम किसी की सहायता से। तो इसके अंदर होगी टूल बॉक्स, तो देखते हैं। मैंने भी नहीं खोला है कभी, फर्स्ट टाइम है। फ्रेंड्स ये टूल है, ये हमारे काम आने वाले हैं। तो अभी चलो चलते हैं, करते हैं आगे। जगह देड़ी होगी। तो अभी ये देखिएगा फ्रेंड्स, गाड़ी ऊंची होने लग गई है। तो अभी फ्रेंड्स हमने टायर चेंज कर दिए हैं, इसके नट भी खोल दिए हैं। तो अभी क्या करते हैं कि दूसरा वाला टायर लगाते देते हैं यहाँ पर। ये देखिए दूसरा वाला टायर हमने लगा दिया है, और अभी इसको भी नट कस देते हैं, इसके अंदर टाइट कर देते हैं।
इसी वाला है। सही है। तो अभी फ्रेंड्स हमने टायर बदल दिए हैं, तो अभी नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।